नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल सुरेखा पाटिल आर्ट में। दोस्तों, होली पास में ही आ रही है, सोचा एक होली गीत लिया जाए जो बिल्कुल पारंपरिक तरीके से गाया गया है, और ओल्ड इज गोल्ड आप इसको कह सकते हैं। दोस्तों, पहले चलता था ना इस तरह के भी गाने जो नोज़ल यानी थोड़ा सा नाक का इसके अंदर नोज़ल आता था, तो गायिका को आप पहचान जाइएगा। फिल्म इतनी फेमस है जो फर्स्ट टाइम में हमारे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये फिल्म नॉमिनेट हुई थी पुरस्कार के लिए। थोड़ा सा क्लू दे दिया है आपने, पहचान गए होंगे थोड़ा बहुत। चलिए, हम तो है ही आपको बताने के लिए। तो ये गीत है होली के ऊपर, और इसके अंदर अपने हीरो प्रियतम को कन्हाई की उपमा देते हुए हीरोइन कहती है, होली आई रे कन्हाई, होली आई रे, और सुना दे जरा बांसुरी। तो ये उपमा है, अगर कन्हाई है तो बांसुरी तो डेफिनेटली बजेगी ही इसके अंदर। होली आई रे कन्हाई रंग छलके, रंग छलके मीन्स रंग कौन से छलकते हैं, जो गीले होते हैं, छलक छलक जाते हैं, और सूखे रंग, सूखे रंग हवा में ऐसे उड़ जाते हैं आसमान में बादलों में, अबीर गुलाल इस तरह से। चलिए, मुखड़े को मैं स्टार्ट करती हूँ। होली आई रे कन्हाई रंग छलके, सुना दे जरा बांसुरी, होली आई रे होली आई रे, बरसे गुलाल रंग मोरे अंगनवा, अपने ही रंग में रंग दे मोहे सजनवा, हो देखो नाचे मोरा मनवा, बरसे गुलाल रंग मोरे अंगनवा जी मोरे अंगनवा, अपने ही रंग में रंग दे मोहे सजनवा, तोरे कारण घर से आई तोरे कारण हो, तोरे कारण घर से आई हूँ निकर के, सुना दे जरा बांसुरी, होली आई रे होली आई रे। मतलब बरसे गुलाल रंग मोरे अंगनवा, अपने ही रंग में रंग दे मोहे सजनवा। एक रंग तो प्यार का होता है, शायद इशारा इसी तरफ है, अपने ही रंग में मुझे रंग दे। और ऊपर से क्या इशारे इशारे में कह रही है वो, कि तोरे कारण घर से आई हूँ निकल के, मतलब कि कुछ तो अंदर अनुराग है, कुछ आसक्ति है, प्रेम है, इसीलिए ये उन्हें इस तरह से सूचित कर रही हैं। कभी कभी ऐसा होता है ना कि होली का रंग तो एक, जो कहते हैं ना, रास लीला का एक बढ़िया सा ऐसा त्यौहार होता है, जिसके अंदर हम ये इशारों इशारों में ऐसी हमारे मन में क्या चल रहा है ये अपन सामने हमारी प्रियतमा को, प्रेयसी को बता सकते हैं। तो ये एक हमारा और कान्हा का तो प्रिय त्यौहार है ये। आप ब्रज की होली तो वर्ल्ड फेमस है, तो इसीलिए यहाँ उपमा भी इसी तरह से दी गई है। चलिए सेकंड अंतरा लेते हैं। छूटे ना रंग ऐसे रंग दे चुनरिया, धो बनिया धोए चाहे सारी उमरिया। फिर कोरस है, हो मन को रंग देगा सांवरिया। ये मन में चल रहा है, इसके लिए वहां पर पिक्चराइज नहीं किया है, मतलब ये हीरोइन के लिए पीछे से कोरस चल रहा है। दो कोरस भी बहुत सुंदर बन पड़ा है इसके अंदर, दो अंतरा, मतलब फर्स्ट में भी था सेकंड में भी है ये। तो कैसे, फिर से बताते हैं। छूटे ना रंग ऐसे रंग दे चुनरिया, धो बनिया धोए चाहे सारी उमरिया, हो मन को रंग देगा सावरिया। छूटे ना रंग ऐसे रंग दे चुनरिया जी रंग दे चुनरिया, धो बनिया धोए चाहे सारी उमरिया, मोहे भाए ना हर जाए मोहे भाए ना, मोहे भाए ना हर जाए
रंग हल्के सुना दे जरा बांसुरी। मतलब कैसे कि मुझे अच्छे से रंग लगाना, ऐसा प्रेम का रंग लगाना जो छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे हल्के रंग तो पसंद नहीं है। ये ऐसा इंगित कर रही है हीरो के लिए। मतलब देखिए, बड़ी अनुराग है, आसक्ति है, यही एक त्योहार है। इनको ऐसा लग रहा है कि बस इस बार तो बात बन ही जानी चाहिए और मैं अपने प्रेम की अभिव्यक्ति कर ही दूंगी इस बार। इस तरह से होली आई रे तन्हाई रंग छल के सुना दे जरा बांसुरी। ओ होली आई रे होली आई रे। आप सभी को होली की शुभकामनाओं समेत ये गाने का अंत करती हूँ मैं। और पहचान गए ना आप, शमशाद बेगम जी ने इस गाने को गाया है। फिल्म है मदर इंडिया। और किसके ऊपर फिल्माया गया है ये? नरगिस जी के ऊपर। और साथ में कोरस भी है, बहुत सारा ग्रुप डांस भी है, बढ़िया तरीके से, पारंपरिक तरीके से इसका फिल्मांकन हुआ है। चलिए फिर मिलते हैं अगले गाने में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जाने से पहले तीन काम करेंगे, लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। टाटा बाय बाय। पुनः होली की शुभकामनाओं के साथ।